తాండూర్ ప్రజాపక్షం వార్తలకు స్వాగతం వికారాబాద్ జిల్లా తాండూర్ పాత తాండూర్ రైల్వే బ్రిడ్జ్ నిర్మాణ పనులు ప్రారంభించినందున పాత తాండూర్ వాసులు ఎమ్మెల్యే రెడ్డి గారికి హృదయపూర్వక కృతజ్ఞతలు తెలియజేశారు ఈ సందర్భంగా నాయకుడు ఖాన్ మాట్లాడుతూ తాండూరు పట్టణంలో పాత తాండూరు తాండూరు ప్రాంతం ఏర్పడినప్పటి నుండి ఈ యొక్క రైల్వే బ్రిడ్జ్ సమస్య ఉందని ప్రజలు తీవ్ర ఇబ్బందులు ఎదుర్కొంటున్నారని పలుమార్లు రాస్తారోకో ధర్నాలు గావించిన యువకులు జైలు పాలయ్యారని వారిని విడిపించడానికి చెందాలు చేయవలసి వచ్చిందని ఒక ప్రకటనలో తెలియజేశారు ఒకనొక సందర్భంగా గర్భవతులు కూడా తీవ్ర ఇబ్బందులు పడ్డారని ఆసుపత్రికి వెళ్ళలేకపోయారని సరైన సమయంలో ఆసుపత్రికి వెళ్ళలేక గర్భం దాల్చినటువంటి మహిళ మరియు శిశువు కూడా చనిపోవడాలు జరిగినాయని ఎన్నో మార్లు ఇలాంటి సంఘటనలు కోకలలుగా జరిగాయని నేడు ఈ సభ ఈ ఈ సంఘటనలన్నీ తొలగిపోయి సమస్యలన్నీ తొలగిపోయి మాకు రైల్వే బ్రిడ్జిను నిర్మించడానికి ఒప్పుకున్నటువంటి కేంద్ర ప్రభుత్వానికి మరియు ఎమ్మెల్యే గారికి హృదయపూర్వక కృతజ్ఞతలు తెలియజేస్తున్నామని అలాగే పాత తాండ్రవాసులు గల్లీ నాయకుల చెప్పుడు మాటలు విని తొందరపడొద్దని తాండ్రు అభివృద్ధిని అడ్డుకోవద్దని దయచేసి బ్రిడ్జి నిర్మాణాన్ని సజావుగా సాగేలా సహకరించాలని ఒక ప్రకటనలో నయీం ఖాన్ తెలియజేశారు बोले हो अरे मैं कौन से पैसे लूंगा भाई बोले हो भाई चंदा कर कर विचारों को सिकंदराबाद से फाइन भर के लेकर आए हम लोग को दौड़ में इतने सफर हो चुके हैं अहमदुल्लाई बरकात हो अंदर की ना नमस्कार आज का दिन हम मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि आप लोगों को बहुत अच्छा काम हो रहा है ये फ्लेवर ब्रिज का बीस 25 साल से सफर होते आ रहे हैं लोग आज पुराण की आवाम बहुत खुश है बहुत खुश है इतने लोग सफर हो रहे हैं। साल पहले और तारीफ भी याद रहे हमें इतनी परेशानी उठा के आ रहे थे आज उसका मसला हल हो चुका है ये कांग्रेस की गवर्नमेंट में काम हो चुका है मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ मिस्टर मोह मनोहर राव साहब का एमएलए मनोहर जी साहब का एमएलए साहब का मैं शुक्रिया अदा करता हूं तहे दिल से बच्चे इतने सफर हो चुके थे सिकंदराबाद जाकर फाइल भर के भी आए हुए हैं जेल में भी चले गए फाइल भर के भी आए हैं बच्चे 20 25 साल की बात बोल रहा हूं जिसके पास पैसे नहीं थे वो लोग धरना दिए उस वक्त आकर रेलवे गेट के पास बहुत से सफर हो चुके हैं नारायण राव के पीरियड में ये धरना बहुत तेजी से दिए थे लेकिन जब उस वक़्त नारायण और सब हाथ नहीं पकड़ सके अरे भाई मैं क्या करो भाई बोले हो पैसे बोले भाई चंदा कर विचारों को सिकंदाबाद से फाइन भर के लेकर आए हम लोग दौड़ में इतने सफर हो चुके थे आज पुरान वाले बहुत खुश है कि एक फ्लेवर ब्रिज गिर रहा है इंजीनियरों से ज्यादा इंजीनियर खाली डायरेक्शन देते हैं ऐसा करे तो ऐसा था वैसा करे तो ऐसा था जरूरत नहीं है इंजीनियर साहब जो काम कर रहे हैं उनके हिसाब से बराबर काम होने दो और फला लोग आके हमारे घर आ जाते वो घर आ जाते जान दो मेरे भाई कुछ फर्क नहीं पड़ता सात काउंसलर है यहाँ पर आने आने में तीन काउंसलर और बढ़ जाते हैं। दस काउंसलर होते हैं पांडू वो, वो के अंदर ताजोर एक और ताजोर बेवा की तरह था आज कुछ रंग आ रहा है कुछ ये फ्लेवर आने की वजह से कुछ और भी यहाँ के जमीनों की वैल्यू बढ़ सकती है और यहाँ के कुछ और तीन काउंसलर बढ़ जा सकते हैं आने आने में पाँच साल के बाद दस कौंसलर होते हैं बहुत अच्छा काम हो रहा है दिन से मैं कांग्रेस की गवर्नमेंट को मैं शुक्रिया अदा करता हूँ मैं जय हिंद तेलंगाना लेकिन गवर्नमेंट 10 करोड़ नब्बे लाख रुपए कंपनसेशन रखा गया है जिसके भी घर जा रहे हैं उनको डुप्लेक्स पे घर में मिलेगा और पांच लाख रुपए कैश मिलेगा और एक प्लॉट भी मिलेगा वो जो गवर्नमेंट है अभी क्या होना है आप लोगों को हा? क्यों ऐसे हरकत कर रहे हैं लो? आप लोग आप लोग सब्र करिए ओल ताजो तरक्की होती है मेरे भाई आप समझिए आप ज़रा इसमें लीडर्स वगैरह उतरने की जरूरत नहीं है भेदभाव करने की ज़रूरत नहीं है किसी को इन्वॉलमेंट करने की जरूरत नहीं है ये आवाम का मसला है उन तारों के तरजी का मसला है ये ये जो काम हो रहा है होने दीजिए इसमें गैर जरूरी इन्वॉलमेंट मत हो जाइए एक गुजारिश है लीडरों से मेरी तरफ से जय हिंद जय तेलंगाना को मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि हमारे ओल तांडोर के आवाम को भी मैं मैं आपको बात बोलना चाह रहा हूं। के बातों में मत आइए आप लोगों को अंधेरे में रखे उन काम पहचान देते अपना अपना उदो सीधा कर लेते वो लोग उन लोगों के बातों में मत आइए जो भी होंगी गवर्नमेंट आप लोगों का कम्पनेशन बराबर मिलेगा आपका हक आपको बराबर मिलेगा चंद के बातों में मत आइए आप लोग दिमाग से काम करिए ओल्ड तांडो की तरक्की के लिए आप लोग सफर करिए बारह चौदह महीने जो भी है दो रास्ते हैं दुल्हन दरवाजे से लेके निजाम शेद दरगाह से लेके आज मुमिन गली से लेके नूरी नूरी ग्राउंड से लेके लोग आज सफर हो रहे थे आज वो लोग को राहत मिल रही है, आप लोग मेहरबानी कर कर कोई छोटे मोटे लीडरों के बातों में मत आइए वो लोग अपना अपना जेब गर्म करने के चक्कर में रहते हैं ऐसा करके हवा को सामने थारा करके वहाँ पे काम पछाड़ने के चक्कर में रहते हैं आप समझ जाओ मैंने नहीं बोलना चाह रहा हूँ अखल उनको इशारा काफ़ी है बस मेहरबानी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट